चौथी स्त्री का बेटा अपनी माँ को देखकर रुक गया और अपनी माँ से बोला माँ लाओ मैं तुम्हारा घड़ा पहुँचा दू माँ के मना करने पर भी उसने माँ के सिर से पानी का घड़ा उतारकर अपने सिर पर रखा और घर की ओर चल गया चल दिया उस के बेटे में शिष्टता, जिम्मेदारी और बड़ों के प्रति सम्मान की भावना थी इसीलिए हम कह सकते हैं कि चौथी स्त्री का बेटा सचमुच हीरा था बीजो प्रश्न अपने घर में आप माता पिता को कौन कौन से काम में मदद करते हैं जवाब मैं अपने घर में माता जी को रसोई घर में मदद करता हूँ माता जी जो चीज मुझसे मंगवाती है उसे मैं देता हूँ सब्जी काट देता हूँ घर की चीजें यथास्थान रखता हूँ घर साफ करने में मदद करता हूँ कपड़ा लेकर कपड़े लेकर अलमारी में रखता हो प्रश्न आदमी सच्चा हीरा कैसे बन सकता है जवाब आत्मज्ञान प्राप्ति के साथ साथ अपने जीवन में शिष्टता जिम्मेदारी और बड़ों बड़ों को बड़ो के प्रति सम्मान की भावना से बन सकता है निम्नलिखित शब्दों के बाद में तुरंत आने वाला शब्द का अर्थ शब्द कोश में से ढूंढ कर लिखिए तो चलो जो बोती बो बाप की जायदाद तो बफारा दवा डाल दिया जाने वाला नाश વ્યથા તો પીડા તે દુઃખ વ્યથિત તો દુઃખી શૌર્ય સુરવીરતા સૌહ તો સ્વામી કે માલિક રુચિ તો ઈચ્છા ભાવ રુચિ કરતો સુંદર પ્રિય બાટના તો બટવારા કરના અને બાટ તો હિસ્સા આઠમું છે ક્ષમા માફી ક્ષમી તો ક્ષમાવાન નવમું ઉદયન તો બાગ ઉદ્યાપન તો પૂર્ણા હોતી કા જશ્ન દસમું અમન તો સુખ ચેન સુખ શાંતિ અમન તો દેવ ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર ત્રણ કહાની કી ચર્ચા કર છાત્રો કો લેખન કરવાઈ અહીં જે આપણને શબ્દો આપેલા છે તે શબ્દોનો ઉપયોગ કરી અને આપણે એક કહાની એટલે કે વાર્તા બનાવવાની છે અને તેને શીર્ષક આપવાનું છે તો ચાલો જોઈએ कहानी नु नाम से सुख का राज एक राजा था एक दिन वह बीमार हो गया राजा की बीमारी के इलाज के लिए कई वैद्य बुलाए गए कई वेदियों की दवा से भी राजा की बीमारी दूर न हुई राजा रात दिन चिंतित रहने लगा राजा के हालचाल जानने कई लोग आते जाते थे एक दिन राजा के यहाँ एक बूढ़ा आदमी आया उसने राजा से बातचीत की वह समझ गया कि राजा को कोई बीमारी नहीं है लेकिन बिना परिश्रम वे बीमार पड़ गए हैं। उसने राजा से विनती की कि आप किसी सुखी मनुष्य का कुर्ता पहनोगे तो आपकी बीमारी जरूर चली जाएगी राजा बूढ़े अनुभव की बात मानकर किसी सुखी आदमी का कुर्ता खोजने निकला राजा सुखी व्यक्ति को ढूंढ रहा था इतने में उसने एक किसान को काम करते देखा राजा ने उसे पूछा कि तुम क्यों सुखी हो कभी बीमार क्यों नहीं पड़ते किसान ने बताया कि मैं हर रोज सुबह जल्दी उठकर सारा दिन अपना काम करता हूँ इसलिए कभी बीमार नहीं होता राजा किसान की बात समझ गए घर आकर सुबह सुबह से शाम तक अपना काम करने लगे तो उसकी बीमारी चली गई प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित अपूर्ण कहानी को अपने शब्दों में पूर्ण कीजिए चतुर दरबारी पुराने जमाने की बात है कनकपुर के दरबारियों की ख्याति देश विदेश में फैली हुई थी उनकी बुद्धि की प्रशंसा सुनकर दूसरे देश के दरबारी उनके परीक्षा लेने के लिए आए। उसने एक हाथ में असली फूलों की माला थी और दूसरे हाथ में नकली फूलों की माला थी उसने दरबारियों से कहा श्रीमान क्या आप हाथ लगाए बिना बता सकेंगे कि इनमें से कौन सी माला असली फूलों की है सभी दरबारी आश्चर्य में पड़ गई दोनों माला ये बिल्कुल समान लग रही थी दरबारी के प्रश्न का उत्तर देना मुश्किल था पर आखिर एक बुद्धिमान दरबारी खड़ा हुआ कहा कि महल की सभी खिड़िया खोल दी जाए जब उसने खिड़कियां खुल गई तो बाहर से मधुमक्खियां असली फूलों की माला पर आकर बैठने लगी बुद्धिमान दरबारी ने बताया कि आपके बाएं हाथ में जो माला है जिस पर मधुमक्खियां मंडरा रही है वही असली फूलों की माला है सभी दरबारी अचंभे में पड़ गई। आए हुए दरबारी ने भी उसकी प्रशंसा की राजा ने उसे भेंट देकर शाबाशी दी કહાની બધ મિલતા સંકટર ચતુરાઈ સે તો અવશ્ય સફળતા મળતી હૈ ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર પાંચ નિમ્ન કહાની કા સારાંશ લીખીએ તો અહીં જે આપણને કહાની આપેલી છે તેનો આપણે સારાંશ લખવાનો છે તો આ વાર્તા છે જે તમારે વાંચી લેવાની તેના આધારે સારાંશ લખ્યો છે તે જોઈએ दुष्ट के शरारती स्वभाव के कारण सज्जनों को सहन करना पड़ता है हमें बिना सोचे समझे किसी को दोषी नहीं मानना चाहिए स्वाध्याय। प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न छे पहली स्त्री ने अपने बेटे की प्रशंसा कैसे की जवाब पहली स्त्री ने अपने बेटे की प्रशंसा करते हुए कहा भगवान सबको मेरे बेटे जैसा बेटा दो मेरा बेटा लाखों में एक है उसका कंठ बहुत मधुर है वह बहुत अच्छा गाता है उसके गीत को सुनकर कोयल और मीना भी चुप हो जाती है और लोग भी बड़े चाव से उसका गीत सुनते हैं त्यार पी भी जो प्रश्न दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में क्या कहा दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में तारीफ करते हुए कहा मेरे बेटे की बराबरी कोई नहीं कर सकता वह बहुत ही शक्तिशाली और बहादुर है वह बड़े बड़े बहादुरों को भी पछाड़ देता है वह आधुनिक युग का भीम है। तीसरी प्रश्न स्त्री ने अपने बेटे की विशेषता में क्या कहा जवाब तीसरी स्त्री ने अपने पुत्र के विशेषता बताते हुए कहा मेरा बेटा साक्षात बृहस्पति का अवतार है वह जो कुछ पढ़ता है एकदम याद कर लेता है मानो उसके कंठ में सरस्वती का निवास हो। ત્યાર પછી चौथा प्रश्न चौथी स्त्री ने अपने बेटे का परिचय कैसे दिया? चौथी स्त्री ने बड़े सहज भाव से अपने पुत्र के परिचय में कहा, मैं अपने बेटे की क्या प्रशंसा करूं? वह न तो गंधर्वसा गायक है न भीम जैसा बलवान एवं न ही बृहस्पती सा बुद्धिमान। ત્યાર प्रश्न नंबर 2 निम्नलिखित उक्ति कौन किसे कहता है लिखिए? तो पहली पंक्ति छे यही सच्चा हित आहे तो आ वाक्य कोण कहे छे अने कोने कहे छे तो चलो જોઈએ या उक्ति वृद्ध महिला तीनों औरतों से कहती है तेविज रीते बीजा में आउसे या उक्ति चौथी स्त्री का बेटा अपनी माँ से कहता है तीसरी उक्ति या उक्ति पहली स्त्री तीनों स्त्रियों से कहती है चौथी उक्ति छे तो के या उक्ति तीसरी स्त्री अपने साथ की स्त्रियों से कहती है पांचमी પાંચમી ઉક્તિ છે તો યુક્તિ દુષરી સ્ત્રી સ્ત્રીઓ સાતમો વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ ત્રીજો આ પાઠના અભ્યાસવાથી પ્રશ્નો અને જવાબો પૂરા કરીએ છીએ આગળના પાઠના અભ્યાસવાથી પ્રશ્નો અને જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ ચાર ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો